अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हाउ टू इंस्टॉल के एल लाइट कोड प्लस VLC प्लेयर। सबसे पहले चलते हैं हमारे अपने लेक्चर की तरफ। ये मेरे पास पड़ा है के लाइट कोड पैक। इसका मतलब इसका फ़ायदा ये होता है कि जब VLC प्लेयर हम ओपन करते हैं या कोई भी हमारी वीडियोस हमारा ओपन होती हैं तो उससे पहले एक पिक्चर्स जो उसकी डिस्क्रिप्शन उन्होंने दी होती है पर पिक्चर्स की वो सामने शो हो जाती है। वो सारा इसी का कमाल है। पहले हम इसको इंस्टॉल करेंगे, उसके बाद हम VLC करेंगे। इससे ये होगा जब मैं तस्वीरें हैं वो शो हो जाएंगी तो VLC पे हम आसानी से चला सकते हैं। जो शो होती हैं वो सारी शो सामने जो मसलन मैं आपको दिखाऊं, मेरे पास इंस्टॉल तो है। ये मेरे पास कुछ वीडियोस हैं, ये देखें इनके सामने पिक्चर्स नज़र आ रही हैं। ये सारे वो के लाइट कोड की वजह से नज़र आ रही हैं। ठीक है दोस्तों, चलते हैं हमारे लेक्चर की जानिब। सबसे पहले मैंने इसको इंस्टॉल किया। यस, इसमें अपने नेक्स्ट देना है। अगर इसकी सिंपल मोड, नॉर्मल मोड और एडवांस मोड में नेक्स्ट किया। एडवांस थोड़ा बेहतर है, उसमें क्वालिटीज़ आती हैं। ठीक है, इसमें ये होता है कि ये सारी चीज़ें ओपन हो जाएंगी आपकी। ये LVA, ठीक है, MP3 की फ़ाइल, MP4 की फ़ाइल, AVI की फ़ाइल, ठीक है, जितने भी होती हैं वीडियोस के वो सब इसमें ओपन हो सकती हैं चलाना चाहें तो आप। ठीक है, उसके बाद यहाँ पे एडिशनल सेटिंग होती है, आप यहाँ पे देख के तो करना चाहें तो कर सकते हैं। उसके बाद फिर नेक्स्ट मीडिया प्लेयर या मीडिया क्लासिक करना है। ठीक है, यहाँ पे सिर्फ MPL और OLG की फाइल जो आप सेलेक्ट करेंगे वही यहाँ पे चलेगी। मैं MP3 भी कर सकता हूँ, MP3 भी चला सकते हैं यहाँ पे हम। नेक्स्ट, और फिर नेक्स्ट यहाँ पे इंस्टॉलेशन स्टार्ट हो चुकी है, आप देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे आप रन करना चाहते हैं तो रन कर सकते हैं। मैं इसको वैसे ही फिनिश कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद VLC प्लेयर को इंस्टॉल करते हैं। ये एरर दे रहा है, मेरे पास ये पड़ा है, मैं यहाँ से ओपन कर रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे मैंने रन किया, ये देखें यहाँ पे इंस्टॉल होना स्टार्ट हो चुका है। यहाँ ओके, लैंग्वेज सेलेक्ट करनी है यहाँ पे। उसके बाद ये नेक्स्ट। इसमें ये बहुत ही आसान है, सिंपल, कोई सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है आपको किसी किस्म की भी। बस आपने नेक्स्ट और एंड पे फिनिश कर देना है। देख सकते हैं आप, देखें आप बस फिनिश कर देना है तो आपका ये VLC प्लेयर इंस्टॉल हो चुका है। ये देखें रन भी हो चुका है, यहाँ पे आपने कंटिन्यू कर देना है और ये रन हो चुका है। थैंक यू दोस्तों, मेरे टेक्निकल TV चैनल में वीडियो देखने का शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।